तो फाइनली दोस्तों बारिश का जो है सीज़न चालू हो चुका है, बारिश का मौसम चालू हो चुका है। और बारिश के अंदर अपने जो है पोल्ट्री में चिक्स को किस तरीके से रखना चाहिए, किस तरीके से इनका मैनेजमेंट रखना चाहिए, तो उसका मैं फुल वीडियो अपने चैनल पर अपलोड कर चुका हूं। तो आप जा कर के देख सकते हैं, आप चैनल पर जाएँ, वहाँ पर फुल वीडियो चेक करें कि किस तरीके से हम अपने फार्म के अंदर बारिश में मैनेजमेंट जो है चिक्स का रख सकते हैं। तो मैंने आपको उसमें सारी जानकारी दी है, आप एक बार ज़रूर जा कर के देखें। धन्यवाद।